क्या करें, ये खर्राटे मेरी नींद उड़ा रहे हैं, सारी रात जागना पड़ा। क्या करे, ये खराटे तो बिजली की कड़क की तरह है, सारी रात। भाई ये खर्राटे बम की तरह फट रहे हैं, तो कोई नहीं सो पा रहा है, ये तो बर्दाश्त से आउटसाइड है। अरे भाई, ये खराटे तो बम की तरह फट रहे हैं, कोई नहीं सो पा रहा है। हमें तो रात भर जागना पड़ा है, ये बर्दाश्त से आउटसाइड है। क्या करे, ये खराटे दौर में तो कोई नहीं सो पा रहा है। या कैसे सो रहा है, इतनी खर्राटे मार रहा है। चलो अब इसको परेशान करते हैं, हम लोगों को सोने नहीं दे रहा है। तुमने बहुत परेशान किया है ना, अब मैं तुझे बताता हूँ। अरे नहीं, किधर भागा रे चूहा? अब कौन बचाएगा इस वनमानुष से। रुको तुमने बहुत परेशान किया है ना, अब मैं तुझे बताता हूँ। अरे नहीं, माफ कर दो। हाँ, अब तुम्हारी खैर नहीं। बस एक बार और मौका दो ना। ठीक है, लेकिन याद रखना। पक्का। देखो मेरी ताकत।